हेलो फ्रेंड, हमारे पास एक मोबाइल आया है। ये दुकानदार का है। जो इसमें प्लेट जहाँ एक पिन लगता है प्लेट ही तोड़ दिया है इसने। तो हमने इसको बनाया है। ये जो पैर यहाँ रहता है, पैर तो लगेगा ना भाई। तो हमने इसको जोड़ा है सप्लाई, यहाँ तक सप्लाई आ रही है। तो इसको मॉडल नंबर है इसका सैमसंग J600G, मतलब ये मॉडल नंबर है मोबाइल सैमसंग का J6 मॉडल नंबर है। इसमें पिन की प्लेट ही टूटी हुई थी, तो हमने इसको लगाया है, नया पिन इसमें जोड़ा है। इसमें पिन प्लेट में 7 प्रिंट है और हमने पिन इसको लगाया 5 पिन वाला। हमने इसको दिखा देते हैं। इसमें पिन उल्टा भी लगता है। ये जो सप्लाई है पहले नंबर छोड़ के दूसरा नंबर इसका पॉजिटिव है। उसके बाद इसके तीनों पॉइंट इसका वो है जो BCI पॉइंट होता है, और ये दोनों ग्राउंड है। तो हमने इसको इसे जोड़ के कर दिया है। जैसे कोई प्लेट की सप्लाई कट जाए, कुछ भी हो जाए, तो आप लोग ऐसे रिपेयर कर सकते हैं। तो माइनस वाला हमने माइनस पे दे दिया है, एक पॉइंट इधर से छोड़ के एक पॉइंट इधर से छोड़ के। तो ये जो बीच वाला है इधर से दूसरे नंबर वाला वो पॉजिटिव है। तो हमने पिने लगा दिया है। हमने इसका चारों तरफ से फोल्डिंग कर दिया है, इधर से कि पिने मजबूत है, हिलता तो नहीं वैसे, लेकिन मोबाइल में भी इसको चिपकाना पड़ेगा। पीछे से हमने भी इसको फोल्ड कर दिया इसी में। तो इसको हम आपको सप्लाई दे करके दिखाते हैं कि ये बैटरी सप्लाई तक आ रही है कि नहीं आ रही है सप्लाई इसकी चार्जिंग। तो हमने ये पिन लगा दिया है। अब हम इसको चेक करते हैं मल्टीमीटर से कि सप्लाई इसकी आ रही है कि नहीं आ रही है। तो हम यहाँ ये बैटरी के पॉइंट है कनेक्टर, तो प्लस माइनस वाला माइनस पर रखते हैं और ये लाल वाला लाल पर। ये देखिए 4.5 वोल्ट तक ये क्या हो गया यार, अभी तक तो आ रहा है साला। देखिए फिर से पिन हिल गया होगा। ये सप्लाई तो आ रही है। चलिए हम मोबाइल में लगा करके देख लेते हैं। तो चलिए भाई हम मोबाइल बांध लेते हैं, फिर उसके बाद चेक करते हैं कि चार्ज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो हमने फोल्डर बिठा दिया।
और इसको बिठाने के बाद गलत पकड़ता है नहीं सुना का चोदू है। ये हमने फोल्डर लगा दिया है और हम बैटरी लगा लेते हैं। हमने बैटरी भी लगा लिया और इसको हम आराम से तो चेक करते हैं कि चार्ज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये हमने पिन लगा दिया है। आप देखते हैं ये उठा लिया, ये देखिए चार्जिंग हमारा चलने लगा। एक 1% ये चार्जिंग हमारा चलने लगा। पिन हमने एकदम परफेक्ट बिल्कुल सही लगा है। हमारा काम होगा भाई। अगर हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि हम मोबाइल रिपेयर से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं, नए नए वीडियो लाते रहते हैं।